फिर से स्वागत है आप सभी का इन सुंदर सुंदर वादियों से। आज का व्यू कुछ इस तरह। सुबह से हल्की फुल्की बारिश हो रही थी, उसकी वजह से मौसम बहुत ही प्यारा हो रखा, बहुत ही सुहाना हो रखा है। और ये रहा मेरा घर। और ये रहे छोटे छोटे बहुत प्यारे प्यारे फूल। इनके पौधे भी बहुत प्यारे होते हैं, एकदम गोल से होते हैं। और अभी तो ये पौधा छोटा है, जब ये बड़ा हो जाएगा तो इस पे फूल ही फूल होंगे। ये मिर्ची का खेत है और अभी यहाँ पे हल्की हल्की बारिश स्टार्ट हो गई है। और अभी इस खेत में बहुत टाइप्स की मिर्ची हो रखी है। एक तो ये वाली है, लंबी है और रेड कलर की है। और एक ऐसे में छोटी है रेड कलर की। और एक ऑरेंज कलर में। मोस्टली यहाँ पे ऑरेंज कलर की मिर्ची होती है। और यहाँ पे मैंने एक छोटी सी क्यारी बना रखी है। इसमें जब राई होगी, राई कहीं पे मैंने बो रखी है तो वहीं से निकाल के यहाँ पे उन्हें रोप दूंगी, राई को। हमने यहाँ पे आग जलाई थी और ये जो ब्लैक ब्लैक मिट्टी आपको दिख रही है, ये ब्लैक मिट्टी राख है। तो ये पौधों के लिए, सब्जियों के लिए अच्छी होती है, खाद का काम करती है जो राख होती है, जो हम अभी। और अभी बोऊंगी मैं मटर। ये मैंने कल भिगा के रखे थे। भिगा के इसलिए रखे थे क्योंकि ये जल्दी जम जाता है भिगा के। तो आज बारिश है तो मैंने कहा मैं मटर बोती हूँ। तो ये रही छोटी सी जगह। यहाँ पे कल मैंने क्यारी बनाई थी तो यहाँ पे मैं मटर बोऊंगी आज। दो दो तीन तीन बीज में एक सामने डाल रही हूँ, क्योंकि कोई कोई बीज खराब होते हैं तो एक एक बीज हम नहीं डाल सकते। इस तरह से कुछ मिला देंगे। यहाँ पे मटर लग चुके हैं।